जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अज असी तुहानू बादशाह दे रहे हैं व्यू 200 हैमर मशीन का। ये पत्थर तोड़ती पई है, इत्थे बरीक होएगा करके फिर अगे तो चुक के 966 लोडर नाल टापे विच सुट्टना है। उत्थों फिर अगे क्रैश होंदी है तो फिर अगे बरीक तो फिर अगे प्रोसैस जिहड़ा सारा चलदा रहिंदा है। तो ये बादशाह वीडियो नू लाइक कमेंट अच्छा सा जरूर किया करो। तो चैनल ते नए हो तो सबसक्राइब कर दो, मेहरबानी शुक्रिया। सपोर्ट की करो, सपोर्ट करन नाल किसी का कुछ नहीं जाता। तो नाले जिहड़ा बंदा दा चैनल होएगा वो मेरी ID ते कमेंट करेगा उत्थे वीडियो के थल्ले, तो इंशाअल्लाह मैं उहदी वीडियो ते जाके उहदे अकाउंट ते जाके उहदी वीडियो नू लाइक भी करांगा, कमेंट भी करांगा तो उन्होंने सबसक्राइब भी करांगा। तो जिहड़ा बंदा सबसक्राइब करेगा उन्होंने इंशाअल्लाह सबसक्राइब भी करांगे। तो वीडियो नू फुल वॉच करना, शुक्रिया।